برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سامنے بنے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی حبیبہ الکریم، اما بعد، ایک بار آپ سب مل کر بلند آواز سے درود شریف سنائیں، اللہ و محمد و حضرات، میں پہلی بار نہیں کئی بار پیلی بھی شریف میں حضور شاہ جی شیر میاں کے مبارک پر اور قاری صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی حیات میں بھی میری حاضری یہاں پر پیلی بھی شریف میں جب بھی آیا تو میں مبارک آستانوں پر حاضری دیتا رہا، اور قاری صاحب سے میں سرکار مفتی اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کی نسبت سے جب بھی آیا تو میں ملاقات کر کے ہی یہاں سے گیا۔ ہم لوگ جموں کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں اور ہماری بھاشا جو ہے وہ پنجابی ہے، اور میں خود جلدی میں ہوں، میں علامہ مفتی عاقل صاحب کو میں نے 10 منٹ کے لیے بٹھایا ہے، میری عرضی کو انہوں نے قبول کر لیا ہے، مجھے ٹرین پکڑنا ہے، اور میرے لیے یہ سعادت مندی ہے کہ میں آج شاہ جی شیر میاں کے دیار محبت میں، جہاں حضور تحسین ملت کے شہزادے ممبر نور پر تشریف فرمائے ہیں، وہیں ساتھ میں جن کی کتابیں پڑھ کر لوگ عالم بنتے ہیں، شہزادہ صدر و شریعہ وہ یہاں پر تشریف فرمائے، اور بہت سارے ہمارے اکابر یہاں پر، جن کا میں سب کے نام سے میں لوں گا تو ٹائم اس میں کافی لگ جائے گا۔ مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ پیڑ اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے، پیر اپنے مرید سے پہچانا جاتا ہے، باپ اپنے بیٹے سے پہچانا جاتا ہے۔ تو آج قاری صاحب جو اعلی حضرت کی بے شمار کرامات میں سے ایک کرامت تھے، سرکار مفتی اعظم جن کو مسلح پر کھڑا کیا کرتے تھے، اور آپ کے بہت سارے خلفاء ہوئے، لیکن قاری صاحب کو ایک امتیازی مقام حاصل تھا حضور مفتی اعظم کے دربار میں، اور میں کشمیر کی اس وادی سے آیا ہوں جہاں علامہ قاری سخاوت صاحب، علامہ ڈاکٹر شہریار صاحب، علامہ سعید اختر صاحب، علامہ نسیم مصباحی صاحب، یہ حضرات جانتے ہیں پیلی بھیت میں عرس کرنا بڑا آسان ہے جی، یہاں جلسہ میلاد النبی کرنا بڑا آسان ہے، یہاں اعلی حضرت کا نعرہ لگانا بڑا آسان ہے، لیکن میں اس دیار سے آیا ہوں، میں اس وادی سے آیا ہوں۔ آج تو ڈی جے کی بات کرتے ہیں، ہم نے بڑا خطرناک دور دیکھا، جب مصطفیٰ جان رحمت سلام پڑھنے والے کو نشانہ بنایا جاتا تھا، یا نبی سلام پڑھنے والے کو نشانہ بنایا جاتا تھا، مشرق اعلی حضرت کا نعرہ لگانے والے کو نشانہ بنایا جاتا تھا۔ الحمدللہ ہمیں یہ کہا ہے، اس بات پر فخر ہے کہ ہم نے جان کی پرواہ نہیں کی، الحمدللہ ہم نے اس وادی میں مشرق اعلی حضرت کا ہمارے یہاں پر معیار بڑے سے بڑے دار العلوم کا نہیں ہے، کیا بات ہے کہ یہ فلاں دار العلوم سے بھاری ہے، یہ معیار ہو۔ ہمارے یہاں پوچھا جاتا ہے، بتا ہماری بھاشا میں بتا، تو اعلی حضرت کی سنی ہے جی؟ اور پیلی بھیت والوں، میں جس صوبے سے تعلق رکھتا ہوں، کیا بات ہے، ماشاءاللہ،
अल्लामा सईद अख्तर साहब यहां हमारे बुजुर्ग मौजूद हैं, हमारे किबला शेख आजम जम्मू कश्मीर, बाबा मियां बशीर अहमद लाखी अहमद गुरदारी ने तकरीबन उस दौर में 50,000 रुपए का चुका। हजरत साहब ने सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंस में पेश किया था, सुभान अल्लाह, उनके दादा आज से 117 साल पहले जी माशाल्लाह। मैं ये पीलीभीत वालों को के लिए खास बता रहा हूं, आज से 117 साल पहले बाबा जी लालजी रहमतुल्लाह ताला अली जो शेख अहमद फारूकी सरहंदी मुजद्दीद अल-फैसानी रहमतुल्लाह ताला अली के सिलसिले नक्शबंदिया के अजीम बुजुर्ग हैं, आपने 117 साल पहले आपने इरशाद फरमाया, आपने विशाल से पहले क्या हिंदुस्तान से बड़े बड़े मौलवी आएंगे तबलीग करेंगे लेकिन वो दीन के डाकू होंगे, अपनी भाषा में कहा वो कमियार होंगे, वो ईमान के लुटेरे होंगे, तुमने उनकी बात पर ध्यान नहीं देना, दो मौलवी आएंगे बरेली की धरती से। अगर मजमे वालों को मेरी बात समझ में आ रही है तो हाथ खड़ा करके, ये नक्शबंदी बुजुर्ग कह रहे हैं, आज 117 साल पहले सरकार इमाम रब्बानी के सिलसिले के बुजुर्ग बाबा जी लालजी नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दो मौलवी आएंगे पान खाते होंगे, ये लाल का बाबा लाल में बैठकर बयानी वालों की निशान नहीं कर रहा है। वाह क्या बात है, लोग कहते हैं आप आना हजरत का नारा ज्यादा लगाते हो, मोदी आना हजरत का दर्जा ज्यादा करते हैं, क्या मेरे आला हजरत नहीं और वहां से कहा है तुम मुझे आला हजरत कहो जी, ऐसे आला हजरत ने नहीं अपना नारा लगवाया, इनके मदीने वाला दाईदार अपने अपने गुलाम का नारा लगवा रहा है, बेशक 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। 117 साल पहले बाबा जी लालजी रहमतुल्लाह अली ने फरमाया दो मौलवी आएंगे, और हमारे यहां ये कलर बड़ा कम चलता है, एक वाटर कूलर दो, इधर यूपी में बिहार में आप लोग क्या नस्बत देखते हैं, साबरी रंग देखते हैं, ये जो भी बारसी रंग, लेकिन हमारे यहाँ ये रंग कम चलता है, और लोग ने देखा है उनके गले में इस तरह के कफे को उनके रुमाल बड़ा होगा, आज के विशाल के बाद शेख अब्दुल्ला की दावत पर, किसी आम आदमी की दावत पर नहीं, शेख अब्दुल्ला की दावत पर अल्लामा रिहाने मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अली श्रीनगर दो रोजा सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंस में तशरीफ ले गए, और जिंदा दिली से बोल जाओ अल्हम्दुलिल्लाह, हमें फख्र है जानशीन मुफ्ती आजम को कि कदम दबाने की भी अल्लाह ने शहादत दी, अपने इलाके में दौरा कराने की भी शहादत दी, और अल्हम्दुलिल्लाह ये उलमा जानते हैं कि हमारे यहां पर 1955 में अल्लामा दिल मोहम्मद जो कायदे अहले सुन्नत जो नक्शबंदी लेकर सारी जिंदगी अपने नाम के साथ रजवी लिखवाया करते थे, आज तक आपने हजरत के खुलफा का नाम सुना है कि बरेली शरीफ में थे, यूपी में थे, बिहार में थे, मैं ऐसे खलीफा की आपको बता रहा हूं अल्लामा कारी अब्दुल नबी साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लामा सोहेल कादरी भी उन्हीं के शागिर्द हैं,
मुफ्ती मोहम्मद अय्यूब साहब जामे नईमिया कि जो शेख उल हदीस है आपने ढाई साल के मदरसे में पढ़ाया है, बड़ा मुरी अमीरा मुरीदी का आपका हल्का नतीजा आपका सारी अब्दुल नबी साहब अहमद सल्लल्लाहु अलैहि को आपने पीर मुर्शिद नक्शबंदी थे। आज जब ये मुर्शिद ने फरमाया आप बरेली जाओ, आप बरेली जाओ, कहा क्यों? कहा बरेली वाले हजरत के पास तुम्हारी एक अमानत है। सारी अब्दुल नबी साहब अहमद सल्लल्लाहु 1973 में जम्मू से बरेली शरीफ आए, इधर से डार मुफ्ती आजम कुतुब आलम ने अपने खादिम से फरमाया बरेली कश्मीर से एक मेहमान आ रहा है, रेलवे स्टेशन पर जाओ आंखों से नाचना है, आंखों से उस शख्स को लेकर मेरे पास आओ। आपके खादिम गए देखा बड़े लंबे चौड़े आदमी थे कारी साहब रंजन जामिया गौसिया रजिया के नाम से आपका इदारा था, बहुत बड़ा इदारा आज भी है। आप तशरीफ लाए सरकार मुफ्ती आजम के पास हाजिर हुए, सरकार मुफ्ती आजम ने फरमाया कारी साहब जो हुक्म तुम्हें तुम्हारे पीर ने दिया है वो मुझे बर्दाश्त वाली सरकार ने दिया है। मुझे बगदाद वाले ताईदार ने फरमाया है कि अब्दुल नबी को सिलसिलाए कादरिया की खिलाफत दो। बोल दीजिए जरा सुभान अल्लाह। ये मैं बरेली शरीफ का रहने वाला नहीं हूं, मैं कश्मीर का हूं, मैं मेंबर रसूल में बता रहा हूं जो मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह अलैह जम्मू से आने वाले अब्दुल नबी का पता भी बता सकते हैं, होलिया भी बता सकते हैं। क्या वो आज जश्न मुफ्ती आजम की ईद में आने वालों को क्या अपने मदारे मुबारक से देख नहीं रहे? जो ये समझते हैं देख रहे हैं वो जरा दोनों हाथ खड़े करके मुफ्ती आजम के नाम पर सुभान इस बात का वादा करो कि चेहरे पर नबी की सुन्नत दाढ़ी रखेंगे। क्या बात है, नमाजों की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह। अगर आपने ये वादा कर लिया नमाज पढ़ेंगे पाबंदी करेंगे चेहरे पर नबी की सुन्नत रखेंगे आपका जलसा कामयाब। सरकार बाबा जी लाल जी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया दो रोज भी आएंगे उनकी शक्ल सूरत ऐसी होगी रंग ऐसा होगा कपड़े ऐसे होंगे। आप तशरीफ लाए रेहान मिल्लत श्रीनगर तशरीफ लाए सूफी अब्दुल अजीज साहब रहमतुल्लाह अलैह सरनकोट पुंछ में आप पीर मत्तू साहब की दावत पर आप राजौरी और पुंछ के दौरे पर गए। रिहानी मिल्लत के साथ क्या हुआ कि सीरत नबी कॉन्फ्रेंस जलसे सदारत की कुर्सी पर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब बैठे हुए थे क्योंकि इन रगों में आला हजरत का खून था जी, आला हजरत का खून था। रिहानी मिल्लत ने यह नहीं देखा कि जनाब बनाने वाला शेख अब्दुल्ला वाह रियासत का चीफ मिनिस्टर आपने फरमाया शेख साहब नबी की सीरत का जलसा है और आपके चेहरे पर दाढ़ी नहीं है। शेख साहब कुर्सी से नीचे उतरे इमाम साहब को कुर्सी पर बिठा दिया जी। बाबा जी लाल जी ने फरमाया ये दो आएंगे इनकी दोनों की तबलीग हक पर होगी, ये जो तबलीग करेंगे उससे पहले हमारे यहां 72 से पहले क्या था सब दूसरे लोग जाते थे लेकिन अल्लाह का शुक्र हुआ बाबा जी लाल जी की तवज्जो से बरेली शरीफ से एक रास्ता बना आने जाने का सिलसिला शुरू हुआ। आज हमारी सबसे बड़ी जामिया मस्जिदों के नाम जामिया मस्जिद रजा जामिया मस्जिद सुभान अल्लाह नूरी जामिया मस्जिद वाह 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 और ये जो बुजुर्ग हैं ये सिलसिला नक्शबंदिया के अजीम बुजुर्ग हैं। तो हजरात अल्लाह पाक कारी अमानत रसूल साहब की कब्र पर नूर रहमत की बारिश फरमाए आमीन। और आपके साहबजादे जो पीर तहकत में हैं जामिया आजम में तालीम हासिल कर रहे हैं अल्लाह पाक इनके इल्म में अमल में तकवे में बेपनाह बरकत।